दोस्तों, हम सब मोबाइल यूज करते हैं, मगर क्या हम अपने मोबाइल से पैसा कमाते हैं? अगर आप अपने मोबाइल से पैसा नहीं कमा रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए देखना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि मैं आज ऐसे ऐसे तरीके बताऊंगा जो ब्रह्मास्त्र की तरह अचूक हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं हूँ विशाल बस्नेत, आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पे। प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, कहते हैं पैसा ही बोलता है, अगर मनी है तो हनी है, राइट? तो दोस्तों, आज मैं बात करूंगा एक ऐसे पैसे की जो डिजिटल है। जी हाँ, आज मैं बात करूंगा डिजिटल करेंसी की, जिसको हम क्रिप्टो करेंसी भी बोलते हैं। बिटकॉइन दुनिया में तहलका मचा रही है और ऐसे बहुत से करेंसी आ चुकी है, मगर आज स्पेशली बात करूंगा मैं इस करेंसी की जिसका नाम है पाई, जो मिलियंस ऑफ यूजर इसको डाउनलोड कर चुके हैं और धीरे धीरे पैसा बनाना शुरू कर चुके हैं। दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं पाई क्या है। The future of money is evolving rapidly, and no one wants to be left behind. Mining Bitcoin is time and energy intensive, requires extensive physical resources, and advanced technical knowledge. Introducing Pi, the first and only digital currency you can mine on your phone. That's big. This novel approach, developed by Stanford PhDs, allows you to mine cryptocurrency on your phone by leveraging your existing social connections with no cost and no battery drain. Have a phone? You've got Pi. It's time to join the revolution. Download Pi today for Apple or Android and get your piece of the pie. दोस्तों, आप समझ चुके होंगे कि पाई कितना स्ट्रांग है, इसका फ्यूचर कितना ब्राइट है। आपको मैं बता दूं, पाई सेकंड फेज में एंटर कर चुका है। उनका जो फर्स्ट फेज का टारगेट था, वो टारगेट उन्होंने कंप्लीट कर लिया है। मिलियंस ऑफ यूजर्स ने पाई का ऐप अपने मोबाइल में डाउनलोड किया है और पाई की माइनिंग सब ने शुरू कर दी है। अगर आप पीछे हट चुके हैं तो मेरे स्क्रीन पे मेरा लिंक दिया हुआ है, इसको क्लिक कीजिए और पाई डाउनलोड कीजिए और आज से ही माइनिंग करना शुरू कीजिए। फेज टू में ये क्या करने वाले हैं, फेज वन में क्या हुआ, इसके लिए ये वीडियो देखते हैं। हैप्पी पाई डे एंड वेलकम टू पाई फेज टू। एट पाई नेटवर्क वी बिलीव दैट एवरीडे पीपल डिजर्व अ ग्रेटर वॉइस and a greater share of the value they create in society. To achieve those goals, our team of Stanford PhDs came together to make cryptocurrency more accessible for everyday people. The result is a new cryptocurrency called Pi that you can mine from your phone. We launched Phase 1 on Pi Day 2019 with the goal of reaching 1 million pioneers. Less than a year later, we are already over 3.5 million pioneers strong. Now that we've built this large global community, we are launching Phase 2 of the project. Phase 2 has two goals. The first is building value with an applications platform. The second is decentralizing the network by building testnet. To build value, we will create an apps platform where third-party developers can create applications that scale healthy transactions of Pi. To decentralize the network, we will build Pi's testnet and release the first version of Pi's node software, which will eventually allow everyday people to validate Pi's transactions. Our intent is to make the Pi nodes people-friendly and accessible to everyone. We are proud of the diverse global community that we have built over Phase 1. Here are just a few of the pioneers that will help make Phase 2 a success. Welcome to Pi Phase 2 and Happy Pi Day in Swahili. سلام روز پای مبارک به فاز تو خوش آمدی Happy Pi Day, welcome to Phase 2 圆周率日快乐欢迎进入派第二阶段耶 Glückliche Pi-Dag and welcome by Phase 3 Happy Pi Day, welcome by Pi Phase 2 Nasi kukunje maya pai Karibu
kwamu ya pili ya pai. Bienvenue and happy Pi Day. वेलकम बैक फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको ये वीडियो? मुझे लगता है कि आप एक्साइटेड हो गए होंगे, मैं भी एक्साइटेड हूँ। अगर अभी तक आपने ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो ये लिंक देखिए और आप लिंक को डाउनलोड कीजिए और माइनिंग अभी इसी वक्त शुरू कीजिए और इसी वक्त से आप पाई बनाना शुरू कर सकते हैं। दोस्तों, मैं जितने लोगों को समझ में नहीं आया है उसको समझाने की कोशिश करता हूँ कि पाई क्या है। मगर पाई को समझने के पहले आपको थोड़ा सा इसकी बैकग्राउंड समझने की ज़रूरत है और मैं बहुत शॉर्टकट में समझाने की कोशिश करता हूँ। पहले हम कारोबार कैसे करते थे? हम कारोबार कैश में करते थे। फिर समय क्या आया? चेक का आया, हम चेक साइन करके चेक देने लगे। फिर क्या आया? डेबिट कार्ड आया, क्रेडिट कार्ड आया, तो हमने मतलब स्वाइप करना शुरू किया, एटीएम से पैसा निकालना शुरू किया। फिर धीरे धीरे ऑनलाइन ट्रांजेक्शन आया कि भाई आपने कंप्यूटर पर बैठा अपने आईडी डाली और एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट, एक लोग से दूसरे लोगों तक पैसा भेजना शुरू किया। इसमें पेपाल ने भी बहुत बड़ा रोल प्ले किया है, है ना। पेपाल एक ऐसा सिस्टम था जहां पे आप दुनिया के किसी भी कोने में पैसा ऑनलाइन भेज सकते हो, राइट। फिर समय आया जब डीमोनेटाइजेशन हुआ, तब लोगों ने डिजिटली ट्रांजेक्शन करना शुरू किया, ठीक है। अब बात आती है क्रिप्टो करेंसी की। तो क्रिप्टो करेंसी डिजिटल करेंसी है, मीन्स ये ऑनलाइन रहता है, आप इसको पैसा कैरी नहीं करते, है ना। आपको जब भी यूज करना है आप इसको यूज कर सकते हो। आप इमेजिन करो कि आज एक बिटकॉइन जो क्रिप्टो करेंसी है उसका रेट क्या है। आज का रेट जो मैंने देखा था वो $10,000 से अबव है, मीन्स वन बिटकॉइन इज इक्वल टू 10,000 something dollars, ठीक है। आप गूगल कर लोगे तो आपको तुरंत मिल जाएगा। आपको ये भी बता दूं कि एक समय ऐसा था, मतलब 2008 के करीबन जब बिटकॉइन लॉन्च हुई थी या फिर बिटकॉइन आया था, तो एक बिटकॉइन का वैल्यू कितना था? जीरो। और उस समय जिन जिन लोगों ने बिटकॉइन को परचेज किया, इमेजिन कीजिए अगर आपके पास आज 1,000 bitcoin होता और 10,000 आज का रेट है, वन बिटकॉइन इज इक्वल टू $10,000, तो आज आपके पास कितना कितना होता? $1 crore के करीबन करीबन होता। तो $1 crore में आप इमेजिन करो कि कितना पैसा आप बना सकते थे, ठीक है। मगर चलिए, नेवर द लेट, है ना, आज से हम शुरू कर सकते हैं। तो आप ये लिंक देखिए, अभी तुरंत डाउनलोड कीजिए और माइनिंग करना शुरू कीजिए। आगे भी बात करते हैं। तो ये बिटकॉइन जैसी एक करेंसी बनी और उसके बाद बहुत सी करेंसीज मार्केट में आने लगी जो डिजिटल करेंसी थी, है ना। अभी आप देखेंगे तो बिटकॉइन की ट्रेडिंग होती है, आप बिटकॉइन से वर्ल्ड में कहीं पे भी मतलब शॉपिंग कर सकते हो, बहुत जगह पे ATMs हैं जहां पे आप विड्रॉ कर सकते हो। तो बिटकॉइन क्रिप्टो करेंसी जैसा ही काम करता है, है ना। उसी तरह से बहुत से क्रिप्टो करेंसी मार्केट में आ चुके हैं। अगर आप इसको सही तरीके से सही समय में इस्तेमाल करोगे तो आप फायदे में रहोगे, ठीक है दोस्तों। अब उसी तरीके से एक करेंसी और मार्केट में आई है जिसका नाम है पाई। इसको डाउनलोड कीजिए और आप माइनिंग करना शुरू कीजिए। और ये पहला ऐसा मुझे लगता है क्रिप्टो करेंसी है जो अपने मोबाइल के थ्रू माइनिंग कर सकते हैं, समझे। अभी तक ऐसा कोई भी सिस्टम नहीं था तो आप मोबाइल के थ्रू माइनिंग कर सकते हैं। ये 100% फ्री है, आपको एक रुपया लगाने की जरूरत नहीं है। ये कैसे काम करता है उसके लिए मैंने रिकॉर्ड FAQ बनाया हुआ है, मैं आपको शेयर करूंगा। मगर सबसे पहले आप इसको डाउनलोड कीजिए और माइनिंग करना शुरू कीजिए। इमेजिन कीजिए कि आज बिटकॉइन का जो वैल्यू है कल ये हो सकता है। ये कैसे काम करता है, क्यों काम करता है, इस पर हम बात करेंगे और तभी आपको समझ में आएगा कि पाई का वैल्यू क्या है, ठीक है दोस्तों। सबसे पहले समझने की जरूरत है कि इसका बैकग्राउंड क्या है। पाई को तीन ऐसे लोगों ने बनाया है जो बहुत ही एजुकेटेड हैं, है ना। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के ग्रेजुएट हैं, PhD होल्डर्स हैं, आप इनको देख सकते हैं, इनका बैकग्राउंड बहुत स्ट्रांग है। तो कुछ ना कुछ समझ के ही इन्होंने ये करेंसी को लॉन्च किया होगा। कोई भी उठ गया और ये करेंसी बना दिया, ऐसा नहीं है। तो इसके जो फाउंडर्स हैं बहुत ही स्ट्रांग हैं, एजुकेटेड हैं, दे नो द फ्यूचर, दे नो डिजिटल एज। और अगर आज हम डिजिटल एज में पीछे रह गए तो हम हमेशा पीछे रह जाएंगे। तो इसीलिए अभी तुरंत का तुरंत आप पाई डाउनलोड कीजिए, ठीक है। अब कुछ क्वेश्चंस होंगे, एकदम इमीडिएट क्वेश्चंस होंगे, उसमें से कुछ क्वेश्चन है, क्या पाई फ्री मनी है? तो जी नहीं,
पाई फ्री मनी नहीं है, इसमें भी आपको मेहनत करनी पड़ती है, आपको डाउनलोड करना पड़ता है और आपका कंट्रीब्यूशन देना पड़ता है। ठीक है, आपको क्या करना है कि 24 घंटे में एक बार अपने मोबाइल को ऑन करना है ना, उस पर क्लिक करना है, वहाँ पे हाईलाइट किया हुआ है उसको जैसे क्लिक करेंगे आपकी माइनिंग शुरू होगी और माइनिंग में जो पैसे हैं वो आपके रिकॉर्ड में जाते रहेंगे। ठीक है, दूसरी चीज़ है व्हाट इज पाई। पाई इज अ क्रिप्टो करेंसी, सिंपल इट्स अ क्रिप्टो करेंसी, है ना। बहुत लोग क्वेश्चन पूछते हैं पाई क्या है, पाई एक क्रिप्टो करेंसी है। ठीक है, जिस तरीके से बिटकॉइन है, अगर बिटकॉइन को आप समझते हैं, अगर अभी तक समझ गए होंगे मेरे वीडियो को देखने के बाद, तो उसी तरीके से ये एक क्रिप्टो करेंसी है। इज दिस रियल और स्कैम? दिस इज 100% रियल, नो स्कैम, बिकॉज आपसे कोई पैसा नहीं ले रहा है, है ना। क्या ये प्रोजेक्ट फेल हो सकता है? 100% प्रोजेक्ट फेल हो सकता है अगर आप और मैं कंट्रीब्यूट नहीं करेंगे तो। अदरवाइज प्रोजेक्ट सक्सेस होने में आपको, मुझे और सारी दुनिया में जितने लोग कंट्रीब्यूट कर रहे हैं पाई को, उनका बहुत बड़ा हास हो सकता है, मगर ये स्कैम नहीं है। हाउ डज दिस ऐप वर्क, हाउ डू आई अर्न? ठीक है, कैसे आप पैसा कमा सकते हो, ये ऐप कैसे वर्क करता है? सिंपल तरीके है, ये लिंक आप देख रहे हैं, इस लिंक को आप क्लिक कीजिए, आप इसको डाउनलोड कीजिए, आपके मोबाइल पे एक ऐप आएगा, उस ऐप में अपना फेसबुक से लॉगिन कीजिए या फ़ोन नंबर से लॉगिन कीजिए, वो आपका ओरिजिनल होना चाहिए क्योंकि बाद में यही आपको पैसा बनाएगा। अगर आप गलत आईडी बनाएंगे तो प्रॉब्लम हो जाएगा। जैसे आप बनाएंगे आपको वहाँ पे दिखने लगेगा कि आपकी माइनिंग शुरू हो गई है और हर दिन का नया रेट आपको दिखेगा। अब यहाँ पे पूछ रहे हैं कि क्या मुझे वो ऐप को 24 आवर्स ओपन करना पड़ेगा या मेरा बैटरी ख़त्म हो जाएगा? जी नहीं, आपको 24 आवर्स ऑन करने की ज़रूरत नहीं है, 24 घंटे में एक बार आप वापस उस ऐप को ओपन कीजिए और वहाँ पे हाईलाइट बटन को क्लिक कीजिए, आपकी माइनिंग एक्टिव रहेगी और आप धीरे धीरे वहाँ पे अपना पाई अर्न करते चले जाएंगे। ठीक, बहुत लोगों ने तो बहुत पाई अर्न कर चुके हैं, मेरा भी बहुत कम है, मगर फिर भी मैं धीरे धीरे पाई अर्न कर रहा हूँ। बैटरी नहीं आपका खाएगा, ये नेचुरल है, ये ऐप आपका बैटरी को ड्रेन नहीं करेगा। व्हाट इज़ अ वैल्यू ऑफ पाई? अभी पूछेंगे कि वैल्यू ऑफ पाई क्या है, तो वैल्यू ऑफ पाई जीरो है, अंडा है, वही जो बिटकॉइन का 2007-2008 में था। तो बिटकॉइन का 2008 का वैल्यू और आज का वैल्यू देख लीजिए। अगर आज आपको एक रुपया बिना लगाए पाई को डाउनलोड करके माइनिंग करने का ऑप्शन मिल रहा है और आज से 10 साल के बाद अगर वही चीज़ 1 पाई = $10,000 हो गई, तो इमेजिन कीजिए, अभी मेरे अकाउंट में नियर अबाउट 300 पाइस हैं, तो 10 साल के बाद अगर उसको मैं देखता हूँ 10,000 के अराउंड में बिटकॉइन का, सो आई एम अ मिलियनियर विदाउट डूइंग एनीथिंग 24 आवर्स में आके, बस एक थंब तो दबाना है, राइट? पाई इज अ रियल मनी, ऑफकोर्स इट्स अ रियल मनी, बट आप उसको विड्रॉ नहीं कर सकते। अब यहाँ पे पूछा जा रहा है कि पाई को कैसे रियल मनी में चेंज किया जाए। ठीक है, रियल मनी का मतलब समझ रहे हैं आप कि पाई वहाँ पे एक्युमुलेट है, मान लीजिए 300 पाई है और एक पाई का वैल्यू अभी के समय में पकड़ के चलते हैं $1 है, तो $300 है, क्या हम उसको निकाल सकते हैं? तो आंसर है नो, आप उसको निकाल नहीं सकते। पाई जल्दी ही बहुत से सिस्टम में आ रही है और लॉन्च कर रही है, तो आइदर यू कैन ट्रांसफर योर पाई एंड बाई द प्रोडक्ट। ठीक है, आप इसको कुछ ना कुछ जो पाई के नेटवर्क में चीज़ है उसको खरीद सकते हैं, क्योंकि आप माइनिंग कर रहे हैं तो आप खरीदेंगे तभी वो पैसा हो गया। मान लीजिए कल को $300 में आपने एक मोबाइल फ़ोन खरीदा, तो वो क्या हुआ, वो भी आपने खरीदा, आपको पॉकेट से पैसा देने की ज़रूरत नहीं पड़ी, पाई के नेटवर्क से गया वो माइनिंग का नेटवर्क। तो आप पैसा विड्रॉ अभी नहीं कर सकते, जब भी ये सिस्टम ओपन होगा आप पाई के नेटवर्क से कुछ प्रोडक्ट को परचेज करेंगे या किसी को ट्रांसफ़र करेंगे, वो खरीदेगा, तब आपको पैसा मिल सकता है। या हो सकता है कि कल आपने मुझे पाई ट्रांसफ़र कर दिया और मैंने उसका आपको कैश दे दिया, ये हो सकता है। ठीक है, सो पाई को अभी आप विड्रॉ नहीं कर सकते। दूसरी चीज़, क्या मैं कितने मोबाइल फ़ोन से इसकी माइनिंग कर सकता हूँ? तो दोस्त, लफड़े में मत फंसो, पाई की माइनिंग आप एक ही मोबाइल से कर सकते हो, एक आदमी की आइडेंटिटी एक ही है, तो कृपया करके ये घोटाला करने की कोशिश ना करें। अगर नेटवर्क है, अगर सिस्टम को पता चल गया कि एक ही आदमी एक ही आईपी एड्रेस से या फिर एक ही ईमेल आईडी बला बला बहुत सी चीज़ें होती हैं क्राइटेरिया सिक्योरिटी के लिए, तो अगर उनको पता चल गया तो आपका पूरा सिस्टम ब्लॉक हो जाएगा और आपको कोई भी पैसा नहीं मिलेगा।
तो कोशिश करें कि ये गलती ना करें, एक ही मोबाइल से एक ही आदमी माइनिंग करे तो अच्छा है। अगर फैमिली में 10 लोग हैं, 10ों का 10 मोबाइल है तो वेरी गुड, यू कैन माइन इट। ठीक है दोस्त, ये है पाई की थोड़ी सी डिटेल्स में जो आपको बताना चाह रहा था। सिंपल सी समझने की बात यह है दोस्तों कि डिजिटल फ्यूचर है। इमेजिन कीजिए कि अगर कल के समय में आपके पास एक ऐसा नेटवर्क हो, कंट्रीब्यूटर्स हो, हम कंट्रीब्यूटर्स हैं पाई के, अभी पाई के पास आपने देख लिया कि फेज 1 को कंप्लीट करके जब फेज 2 में आए तो कितने लोग जुड़ चुके हैं, उसी तरीके से अगर हम जुड़ते चले गए तो मज़ा आ जाएगा। आपको सिंपल क्या करना है, पाई को डाउनलोड करना है, पाई की आईडी है, 24 आवर्स में आप आके उसको एक्टिव कीजिए और सिंपल वहाँ पे जो शेयर किया हुआ है इनविटेशन का लिंक है उसमें आपका स्लैश मान लो XYZ है, जैसे मेरा स्लैश विशारद है तो उसी तरह से आपका स्लैश कुछ आ जाएगा पाई के लिंक में। जितने लोग आपके साथ जुड़ेंगे उतना आप माइनिंग करेंगे और आपका बहुत लेवल वाई लेवल बढ़ते चला जाएगा। अगर आप ऐप डाउनलोड कर चुके हैं और या करेंगे तो जाके FAQ में पूरे FAQ पढ़ लीजिए, अच्छी तरीके से पढ़िए, कन्फ्यूज़न मत रखिए क्योंकि दिस इज़ फ्यूचर। अगर आज आप और मैं मिल के इसके साथ जुड़ जाते हैं तो ये फ्यूचर है, नहीं जुड़ते आपकी मर्जी है। मैं जुड़ चुका हूँ, मेरे पास 300+ पाई एक्यूमलेट हो चुका है एंड आई एम वेरी हैप्पी फॉर दैट। तो आप समझो चीज़ क्या है, पैसा 1 रुपया लगाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ माइनिंग करना है, लिंक को शेयर करना है। ऐसे भी तो हम फेसबुक में हज़ारों चीज़ शेयर करते रहते हैं, व्हाट्सअप में हज़ारों चीज़ शेयर करते रहते हैं, टेलीग्राम में हज़ारों चीज़ शेयर करते रहते हैं। मान लो आपके लिंक से 100 लोग जुड़ गए तो वो भी माइनिंग करेंगे, आप भी माइनिंग करेंगे और कल को यू विल मेक मनी। सो गाइस याद रखिए पैसा ही बोलता है, अगर पैसा नहीं है तो नो मनी नो हनी। दिस इज विशारद सेइंग यू बाय, टेक केयर, प्लीज सब्सक्राइब टू माई चैनल। और बहुत सी बातें मैं पाइक को लेकर बहुत बार बात करूंगा और आने वाले समय में भी बात करूंगा, अभी के लिए इतना ही, टेक केयर। The future of money is evolving rapidly and no one wants to be left behind. Mining Bitcoin is time and energy intensive, requires extensive physical resources and advanced technical knowledge. Introducing Pi, the first and only digital currency you can mine on your phone. That's big. This novel approach, developed by Stanford PhDs, allows you to mine cryptocurrency on your phone by leveraging your existing social connections with no cost and no battery drain. Have a phone? You've got Pi. It's time to join the revolution. Download Pi today for Apple or Android and get your piece of the pie. Happy Pi Day and welcome to Pi Phase 2. At Pi Network, we believe that everyday people deserve a greater voice and a greater share of the value they create in society. To achieve those goals, our team of Stanford PhDs came together to make cryptocurrency more accessible for everyday people. The result is a new cryptocurrency called Pi that you can mine from your phone. We launched Phase 1 on Pi Day 2019 with the goal of reaching 1 million pioneers. Less than a year later, we are already over 3.5 million pioneers strong. Now that we've built this large global community, we are launching Phase 2 of the project. Phase 2 has two goals. The first is building value with an applications platform. The second is decentralizing the network by building testnet. To build value, we will create an apps platform where third-party developers can create applications that scale healthy transactions of Pi. To decentralize the network, we will build Pi's testnet and release the first version of Pi's node software, which will eventually allow everyday people to validate Pi's transactions. Our intent is to make the Pi nodes people-friendly and accessible to everyone. We are proud of the diverse global community that we have built over Phase 1. Here are just a few of the pioneers that will help make Phase 2 a success.
welcome to Pi Phase 2 and Happy Pi Day in Swahili. Salam. روز پای مبارک به فاز تو خوش آمدید. Happy Pi Day. Welcome to Phase 2. 圆周率日快乐, 欢迎进入派第二阶段, Gelukkige Pi-dag en welkom bij fase 2. Happy Pi Day! Welkom bij Pa fase 2. Nasi kukunje maya pai. Karibu kwa amu ya pili ya pai. Bienvenue and happy Pi Day.